नमस्ते भाइयों, आज बात करते हैं लेथ कट के बारे में। जो डिस्क होती है ना, अगर अपन नॉर्मली अगर करवाने जाते हैं मार्केट में या कहीं भी, तो एक लेथ की मशीन होती है, वहाँ पर जाके लेथ कट होती है। अब होता ये है कि आप देख सकते हैं ऊपर जो लाइनिंग दिख रही है, इससे क्या होता है, ग्रिप प्रॉपर नहीं बन पाती है। ब्रेक पैड जैसे आप ब्रेकिंग करते हैं तो प्रॉपर ग्रिप नहीं बन पाती, तो इसलिए उसमें एक हल्का सा लेथ कट लगवाना पड़ता है। तो आजकल ऐसी मशीनें आ गई है जो आप कंपनी में ही करा सकते हैं। तो एक टाइम टू टाइम होता है, जैसे कि हर 30,000 40,000 किलोमीटर के बाद एक हल्का सा लेथ कट करा लेना चाहिए, ताकि क्या हो, जब भी आप ब्रेकिंग करें ना तो स्मूथली ब्रेक लगे और ग्रिपिंग अच्छी बने और ना गाड़ी अनबैलेंस हो। ब्रेक लगाने पर होता है कि जैसी अनबैलेंस हो जाती है गाड़ी, तो एक सॉल्यूशन ये भी है इसका।